काला काला एकदम। कराची में इस वक्त ज़ोरदार हवा और आंधी के साथ मौसम तब्दील हो चुका है। आप देख सकते हैं कि पूरे रोड पे तेज़ हवाओं के साथ आंधी चल रही है। सुरजानी से आने वाला ये तूफ़ान इस वक्त नॉर्थ कराची में दाखिल हो चुका है। पावर हाउस चुरंगी की वीडियो है ये, और इस वक्त बहुत तेज़ हवाएं चल रही हैं। रोडों पे ट्रैफिक जाम हो गया है, लोग रुक गए हैं। आगे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा लोगों को। तेज़ आंधी, तूफान, हवा चल रही है। रोडों पे बुरा हाल हुआ हुआ इस वक्त। नॉर्थ कराची की सब पोजीशन ये है। का भाई घूम रही भाई। वो सारा उड़ गया, देख अपना वो। अल्लाह खैर, अल्लाह खैर। तुम अंदर जाओ।